हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका जाना पहचाना होस्ट डॉक्टर दीपक अडवाणी और स्वागत करता हूं मेरे चैनल होम्योपैथिक वाइन्स में आप सभी का एक बार फिर से। आज एक बहुत ही शानदार टॉपिक आप लोगों के लिए लेकर आया हूं जिसके बारे में आप लोगों ने काफी कुछ सुन रखा होगा या आप लोग उसका ट्रीटमेंट भी यूट्यूब पर या फिर गूगल पर टाइप करके देखते रहते हैं। हिकअप के बारे में, हिचकियों के बारे में, आखिरकार हिचकियां इस तरह इस लेवल पर पहुंच जाएं कि बंद न हो, बच्चों में, बड़ों में, किसी भी एज ग्रुप में हो सकती है। इस बारे में पूरी जानकारी मैं आपको प्रदान करने का प्रयास करूंगा और होम्योपैथिक मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, अब होम रेमेडीज किस तरह से होम के अंदर मैनेजमेंट कर सकते हैं ताकि हिचकियां या फिर हिकअप जो है बंद हो जाए। तो आप सभी लोगों से निवेदन करना चाहूंगा, बहुत ही शानदार वीडियो होने वाला है, पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। आपको अगर पसंद आता है तो प्लीज एक लाइक एंड शेयर बिल्कुल कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि लेटेस्ट अपडेट्स अवेलेबल होते रहते हैं रेगुलर बेसिस पर। तो आप सब्सक्राइब करके पूरी जो प्लेलिस्ट है वो भी देख सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद जो ऑल का जो नोटिफिकेशन बेल है वो भी जरूर दबाइएगा। चलिए आज बात कर लेते हैं हम लोग हिकअप के बारे में। सबसे पहले इसके वर्ड जो मीनिंग है, ये एक लैटिन वर्ड से बना हुआ है हिकअप, हिचकियां। हिंदी में हम लोग हिचकी समझते हैं। हिकअप एक लैटिन वर्ड से बना हुआ है, ब्रीदिंग वाइल सॉबिंग, मतलब सांस ले रहा है कोई भी पर्सन तो सिसकियां बढ़ते हुए, इस तरह की ऑब्जर्वेशन देखने को मिलती है। प्रायतः ये फीमेल्स और मेल्स दोनों के अंदर देखा जाता है, बच्चों में भी देखा जाता है, पर ये जो मेल्स होते हैं उनके अंदर ज्यादा डोमिनेट देखा जाता है, हिचकियां उन्हें बहुत ज्यादा आती हैं। तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको इसकी जो डेफिनेशन है वो समझा देता हूं। Contraction, involuntary contraction of the diaphragm produce a sound hiccup। अब ये डायफ्राम क्या होता है? डायफ्राम एक पूरी पैथोलॉजी आपको समझा रहा हूँ बिल्कुल हिंदी में, इजी वे में आप लोग समझ सके। एक डायफ्राम होती है जो कि हमारी चेस्ट, एक थिन मसल के रूप में डायफ्राम पाया जाता है जो हमारी चेस्ट और एब्डोमेन का जो पार्ट होता है उसको सेपरेट करती है। बेस ऑफ द लंग पे बिल्कुल थिन लेयर की मसल पाई जाती है जो कि इस जो हिकअप है हिचकियों के लिए बिल्कुल रेस्पॉन्सिबल होती है। यही मेन फैक्टर है। इसी डायफ्राम के कारण ही मैं समझाता हूं आपको किस तरह से हिचकियां उत्पन्न होती हैं। जैसे ही आप लोग कोई सांस ले रहे हैं या तेज कोई पानी पी रहे हैं, गरम गरम खाना खा रहे हैं, बिल्कुल ठंडा खाना खा रहे हैं, तो इस डायफ्राम के द्वारा जैसे ही हम लोग सांस लेते हैं तो स्पाज्म क्रिएट होता है। उससे जो वोकल कॉर्ड होती है उसका सडन क्लोजर होता है और हिक करके एक आवाज उत्पन्न होती है और वो कंटिन्यूअसली 4 से 60 हिक्कप आते हैं पर मिनट में, ये जरूर याद रखिएगा। और 48 घंटों तक अगर आपकी हिचकियां बंद नहीं हो रही हैं तो आपको मेडिकल इमरजेंसी या मेडिकल सुपरविजन की बिल्कुल जरूरत है। तो आपको अपने फिजिशियन से बिल्कुल कंसल्ट करना चाहिए। बाकी ये वैसे हिचकियां जल्दी ही बंद हो जाती है, कोई मेडिकल इसके अंदर पैथोलॉजी नहीं होती है। 4 से 60 पर मिनट इसकी काउंटिंग होती है एज ए वैल्यू। अब इसके मैं कारण आपको स्पष्ट कर देता हूं किन वजहों से हिकअप या हिचकियां उत्पन्न होती हैं। कोई भी पेशेंट अगर तेजी में या बहुत जल्दी खाना खाता है उसके कारण उत्पन्न हो सकती है, या कोई कार्बोनेट बेवरेज पी रहा हो जैसे सोडा, लाइम सोडा, कोक वगैरह पी रहा हो, या फिर अल्कोहलिक कोई भी बेवरेज कंज्यूम कर रहा हो, उसकी वजह से भी हिकअप की समस्या उत्पन्न हो सकती है। और ठंडा कोई द्रव्य पेय पदार्थ पी रहा हो, ठंडी कोई कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी रहा हो, उसकी वजह से भी हो सकती है। तेज खाना मैंने आपको बता ही दिया। और कभी कभी क्या होता है कि पेशेंट को बैठे बैठे ही इमोशनल और स्ट्रेस की वजह से, कोई स्ट्रेस टेंशन है उसकी वजह से भी ऐसी सॉबिंग या इसको कह लीजिए हिकअप की समस्या उत्पन्न हो जाती है। उसमें भी जैसे तेज हंस रहा हो, तेज रो रहा हो, तो रोने में, हंसने में, किसी भी एक्टिविटी में हिकअप या हिचकियों की समस्या उत्पन्न हो सकती है। अब इसका जो मैनेजमेंट है होम घर के अंदर हम लोग कैसे कर सकते हैं? तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप स्मॉल टेबल स्पून जो होता है, एक छोटा चम्मच चीनी का जो होता है वो आप लोग ले सकते हैं, या सिप सिप करके आप लोग वाटर जो होता है नॉर्मल ल्यूकवार्म वाटर वो आप पिएंगे तब भी आपकी हिचकियां बंद हो जाएंगी। वैसे नॉर्मल बेसिस पे दूध पी सकते हैं, या फिर आप आराम से बैठकर एक जैसे पेपर बैग होता है उसमें एयर फूंकने का काम करेंगे तो भी आपकी हिचकियां बंद हो सकती है। अगर ये कंटिन्यूसली एक दिन से ज्यादा हो जाता है, रेगुलर इंटरवल्स पर हिचकियां चलती रहती हैं, तो आपको मेडिकल इमरजेंसी या मेडिकल सुपरविजन की जरूरत है। वहां पर अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। कुछ ऐसे पैथोलॉजिकल कारण होते हैं जिनकी वजह से भी हिचकियां हो सकती हैं। कोई
सीएनएस नर्व इन्वॉल्वमेंट होता है, कोई नर्व डैमेज हो जाती है किसी कारण से, या पोस्ट ऑपरेटिव सर्जरी होती है, या एब्डोमिनल सर्जरी होती है, किसी भी तरह का पोस्ट ऑपरेटिव प्रोसीजर होता है, वहां पर देखा जा सकता है। या अल्कोहलिक, एनसेड्स, बार्बिचुरेट्स, कोई दवाइयां ऐसी ले लेते हैं, कोई किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है, डायबिटीज जिन पेशेंट्स की बढ़ जाती है उनके अंदर भी देखिए एक एज अ कॉम्प्लिकेशन में मेडिकल इमरजेंसी की मैं बात कर रहा हूँ, वैसे कोई घबराने वाली बात नहीं है। हिचकियां नॉर्मली बंद हो जाती है होम मैनेजमेंट से। अगर आप नहीं होती है, जैसे एक दिन पूरे दिन भर हो रही है, पेशेंट परेशान हो रहा है, तो होम्योपैथिक मेडिसिन की मैं बात कर लूं तो इग्निशिया अमारा 30 पोटेंसी में आप लोग यूज कर सकते हैं। गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंस के कारण नक्स वोमी का यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आप लोग काली ब्रोम यूज कर सकते हैं, कॉक्यूलस इंडिका यूज कर सकते हैं। इसके अंदर चाइना ऑफिसिनेलिस हो गई, वो यूज कर सकते हैं। जिनसेंग हो गया, वो यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो कि आपके हिकअप्स को रिजॉल्व करने में, ठीक करने में आपकी सहायता प्रदान करेंगे। आशा करता हूं इसके बारे में आपको जानकारी मैंने दी, आप उससे संतुष्ट होंगे। अगर आप फिर भी कुछ इसके बारे में क्वेरीज हैं, आपके मन में कुछ पूछना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिएगा, वहां पर ईमेल आईडी और अदर लिंक्स दिए हुए हैं। इंस्टाग्राम पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। नया वीडियो लेकर मैं जल्दी हाजिर हूंगा आप लोगों के सामने। तब तक लाइक एंड शेयर करते रहिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।